ये है अफगानिस्तान और यहाँ के विदेश मंत्री भारत आए हुए थे। पाकिस्तान ने काबुल में एयर स्ट्राइक कर दिया जो चीन की राजधानी है। कौन से एयरबेस से उड़ान भरी क्योंकि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान बहुत सारे एयरबेस ध्वस्त हो गए थे। चीन पाकिस्तान कह रहे हैं कि तहरीके तालिबान का जो चीफ है नूर अली महसूद उनको हमने टारगेट किया है, लेकिन वो जिंदा बच गया और उसने ऑडियो रिकॉर्ड करके एक मैसेज भी भेजा। इस बात को लेकर तालिबान ने बोल दिया युद्ध की घोषणा हमारे खिलाफ कर रहे हो और इसका परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहो। ये वही तालिबान है जिन्होंने अमेरिका और रूस को हरा दिया अफगानिस्तान में। पाकिस्तान तो ऐसे ही हार जाएगा।